दोस्तों इंडिया में बेंगलोर के अंदर एक ऐसा पेंटर है जो कि ब्रश के द्वारा पेंटिंग नहीं करता बल्कि टाइपराइटर के द्वारा पेंटिंग करता है। इनका नाम गुरुमूर्ति है। यह बैंक से रिटायर्ड है। इनकी पेंटिंग्स तो बहुत अच्छी थी परंतु इनको सक्सेस नहीं मिली। इनके दिमाग में एक आइडिया आया क्यों ना टाइपराइटर से पेंटिंग की जाए, क्योंकि टाइपराइटर में इरेज बटन नहीं होता। मतलब एक छोटी सी भी मिस्टेक हो जाती है तो पेंटिंग दोबारा बनानी पड़ती है। परंतु यह लगातार पेंटिंग बनाते रहे। इन्होंने ऐसी 100 पेंटिंग्स बना डाली, वो भी सिर्फ टाइपराइटर से। फिर इनको लोगों का प्यार मिलने लगा क्योंकि यह बैंकिंग से रिटायर्ड है और अब यह फुल टाइम आर्टिस्ट है। गुरुमूर्ति का मानना है कि एक दिन वो अपनी इस आर्ट के जरिए गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कराएंगे। उनकी कला को देखकर ऐसा लगता है कि उनका यह सपना जल्द ही पूरा होने वाला है। दोस्तों इसके पीछे आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं।